नमस्कार, मेरा कोड है HCY102। जो कविता मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वह श्री काका हाथरसी जी द्वारा रचित एक हास्य कविता है जिसका शीर्षक है सारे जहां से अच्छा। आप देख ही सकते हैं, इस कविता में काका हाथरसी जी ने किसी प्रशासन, समाज या व्यवस्था पर ना होकर संपूर्ण भारत की व्यवस्था पर व्यंग दर्शाया है। इस कविता के माध्यम से काका हाथरसी जी ने भारत के हर वर्ह और बुरी आदत को रेखांकित किया है। कविता के बोल कुछ इस प्रकार है, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा, हम भेड़ बकरी इसके व ग्वालिया हमारा, सत्ता की खुमारी में आजादी सो रही है, हड़ताल क्यों है इसकी पड़ताल हो रही है, लेकर के कर्ज खाओ यह फर्ज है तुम्हारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा। चोरों व घुसखोरों पर नोट बरसते हैं, ईमान के मुसाफिर राशन को तरसते हैं, वोटर से वोट लेकर वे कर गए किनारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा। हिंदी के भक्त है हम, जनता को यह जताते, लेकिन सुपुत अपना कॉन्वेंट में पढ़ाते, बन जाएगा वह डॉक्टर देगा हमें सहारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा। फिल्मों पे फिदा लड़के, फैशन पे फिदा लड़की, मजबूर मम्मी पापा पॉकेट में भारी कड़की, टाइगर को देखा जब से बाबू हुए आवारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा। जेवर उड़ा के बेटा बंबई को भागता है, जीरो है किंतु खुद को हीरो से ना पता है, स्टूडियो में घुसने पर गोरखा ने मारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा, हम भेड़ बकरी इसके भगवालिया हमारा, सारे जहां से अच्छा है इंडिया हमारा। धन्यवाद। गुड इवनिंग, माय पोयम इज जैबरवॉकी बाय लुईस कैरोल। माय कोड इज HCY103। Was brillig and slithy doves, the gyre and gimble in the wear. All mimsy were the borogoves and the mom drath outram. Beware the jabberwock, my son, the jaws that bite, the claws that catch. Beware of the jubjub bird and shun the frumious bandersnatch. He took his vorpal sword in hand. Long time the manxome foe he sought. So rested he by the tum-tum tree and stood a while in thought. And as in office thought he stood, the jabberwock with the eyes of flame came whiffling to the tulgey wood and burbled as it came. One, two, one, two, through and through. The vorpal blade went snicker and snack. He left it dead, and with its head, he went galumphing back. And hast thou slain the jabberwock? Come to my arms, my beamish boy. Oh, frabjous day, Callooh! Calais, and he chortled in his joy. 'Twas brillig and sly the doves, the gyre and gimble in the wave. All mimsy were the borogoves, and the mum drath outram. Thank you. It is HCY104. So the poem I'm going to recite is written by me only, and I'm giving you short description about my poem so you guys can connect with the poem. मैंने अपनी पोयम में लिखा है कि जब हमारी किसी लव्ड वन से या क्लोज वन से किसी छोटी सी बात पे झगड़ा या लड़ाई हो जाती है और हम उनसे दूरियां बनाने लगते हैं, और
एक दिन हमको न्यूज मिलती है कि वो पर्सन तुमको हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के जाता है, और हमारे पास सिर्फ आखिरी मुलाकात के लिए एक रात रहती है। तो पोयम स्टार्ट करती हूँ मैं। रुक जरा, अभी तो जाने में वक्त है, आ करीब बैठ जरा, अभी तो गुफ्तगू करना बाकी है, अभी तो गुफ्तगू करना बाकी है, कुछ आंसू और थोड़ी सी हंसी बांटनी बाकी है, आ करीब बैठ जरा, अभी तो आधी रात बाकी है। तेरी खामोशी से हजारों बातें छुड़ानी है, तेरी हंसी के पीछे के राज जानने बाकी है, आ करीब बैठ जरा, थोड़ी लड़ाई करना बाकी है, थोड़ी लड़ाई करना बाकी है। हाँ मालूम है, हाँ मालूम है, इस रात के साथ तू भी जाने वाला है, बैठ जा करीब, अभी तो तुझे जोर से गले लगाना बाकी है, अभी तो तुझे जोर से गले लगाना बाकी है। That's all. Thank you. हेलो, मेरा नाम मोहम्मद अगाची वाला है, मेरा कोड HCY105 है, और मेरी ये कविता का शीर्षक है गीतों का सम्मेलन। यह शकुंतला कालरा जी की रचित एक बाल कविता है। गीतों का सम्मेलन होगा, तुम सबको यह बात बतानी, अकड़ अकड़ कर मेंढक बोले, तुम भी चलना कोयल रानी। मीकू बंदर चीकू मेंढक, मोती कुत्ता गए बुलाए, जाकर बैठ गए कुर्सी पर, यविन निर्णायक बनकर आए। आए पंछी दूर दूर से, आए पंछी दूर दूर से, बोली उनकी प्यारी प्यारी, रंगमंच पर सब जा बैठे, गाया सबने बारी बारी। चहक चहक कर बुलबुल आई, गाया उसने हौले हौले, चहक चहक कर बुलबुल आई, गाया उसने हौले हौले, कैसा जादू था गाने में, जैसे कोई मिस्री घोले। कोयल ने जब गीत सुनाया, कोयल ने जब गीत सुनाया, श्रोता सारे लगे झूमने, सुन सुन कर यह बातान सुरीली, निर्णायक भी झूम उठे। तितली रानी भौरा राजा, हवा रंग छलका था आया, छेड़ साज गजब का उसने, गुनगुन गुनगुन गाना गाया। वही पहुंचा काला कौवा था, पुरस्कार उसने ही पाया, गुमसुम बैठी पंछी सारे, नहीं फैसला उनको भाया। देख देख बुलबुल कोयल को, देख देख बुलबुल कोयल को, बात पते की बोली मैना, छोड़ो चिंता हार जीत की, हमको यूं ही गाते रहना। मीठे मीठे बोल बोल कर, सबके दिल में घर कर लेना, हम छोड़ेंगे तान सुरीली, पुरस्कार का क्या लेना देना, पुरस्कार का क्या लेना देना। थैंक यू। So my participating code is HCY106. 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 As we all are aware that last year Nirbhaya's culprits were hanged to death after 8 long years. So during this time, what her mother must have gone through, that can't be described in just few words. But still, I have tried my level best to pen down those emotions in my poem. So the title of my poem is Salaam hai us maa ko jiski beti hai Nirbhaya. So Salaam hai us maa ko jiski beti hai Nirbhaya. Yun to subah roz hoti hai, lekin aaj ki subah insaaf ki thi. Ye kehna bada aasan hota hai ki waqt bada tezi se nikal gaya. Par koi jaakar us maa se pooch le, samay 8 saal pehle hi tha. Salaam hai us maa ko jiski beti hai Nirbhaya. Salaam hai us maa ko jiski beti hai. Teehi lagti thi raat ki chaandni, चुपता था दिन का उजाला, तीखी लगती थी रात की चांदनी, चुपता था दिन का उजाला, टूट गए थे आंखों के आंसू, और खुशियों पर छा गया था जिसे दम का जाला। साल तो बीतते जा रहे थे, लेकिन हर साल उस साल का हर एक दिन जैसे बेटी के इंसाफ की गवाही देता। सलाम है उस माँ को जिसकी बेटी है निर्भया, सलाम है उस माँ को जिसकी बेटी है। बेटी को अंतिम विदाई देते हुए
उसका बिलकता चेहरा मुझे कर्जा दे गया। बेटी को अंतिम विदाई देते हुए उसका बिलकता चेहरा मुझे कर्जा दे गया। आज परिवार के लिए जब मैंने आंखें मूंदी तो उसका हंसता हुआ चेहरा मुझे कहा शुक्रिया माँ, तेरा लाख लाख शुक्रिया माँ, तेरा लाख लाख। सलाम है उस माँ को जिसकी बेटी है निर्भया, सलाम है उस माँ को। So my code is HC5107 and my poem is The Spell of the Yukon, which basically talks about how a person migrates to another place for his ambitions and later discovers that it's not exactly success that he wanted, but it was a new experience in life that he was seeking and not the actual money or gold that he was seeking out. So I start. It's a poem by Robert W. Service. I wanted the gold and I sought it. I scrabbled and mucked like a slave. Was it famine or scurvy? I fought it. I hurled my youth into a grave. I wanted the gold and I got it. Came out with a fortune last fall. Yet somehow life's not what I thought it. And somehow gold isn't all. No, there's the land. Have you seen it? It's the cussedest land that I know. From the big dizzy mountains that screen it to the deep, death-like valleys below. Some say God was tired when he made it. Some say it's a fine land to shun. Maybe, but there's some who would trade it for no land on earth, and I'm one. You come to get rich, a damn good reason. You feel like exile at first. You hate it like hell for a season, and then you're worse than the worst. It grips you like some kinds of sinning. It twists you from foe to a friend. It seems it's been since the beginning. It seems it will be to the end. The summer no sweeter than ever. The sunshiny woods all a thrill. The grayling a leap in the river. The bighorn asleep on the hill. The strong life that never knows harness. The wilds where the caribou call. The freshness, the freedom, the furnace. Oh God, how I'm stuck on it all. There's a land where the mountains are nameless and the rivers all run God knows where. There are lives that are erring and aimless and deaths that just hang by a hair. There are hardships that nobody reckons. There are valleys unpeopled and still. There's a land, oh, it beckons and beckons, and I want to go back and I will. They're making my money diminish. I'm sick of the taste of champagne. Thank God, when I'm skinned to a finish, I'll fight to the Yukon again. I'll fight and you bet it's no sham fight. It's hell, but I've been there before. And it's better than this by a damn sight. So for me, the Yukon once more. There's gold and it's haunting and haunting. It's luring me on as of old. And yet, it isn't the gold that I'm wanting so much as just finding the gold. It's the great big broad land up yonder. It's the forests where silence has lease. It's the beauty that thrills me with wonder. It's the stillness that fills me with peace. Thank you. HCY117, myself Khushi. So shall I start? खाकर सीने पर भी जहाँ गोली खाकर सीने पर भी हर जवान हंसता है। अरे तुम कहाँ तक कब्जा कर लोगे, यहाँ तो हर दिलों में भारत बसता है। नमस्कार, मेरा नाम खुशी गुप्ता। मैं यहाँ पर आप सभी के सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। तो जो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि वक्त जैसे जैसे बीतता गया, हमारे दिलों में ना आजादी, गणतंत्रता दिवस, इन सब के मायने बदलते गए। पहले क्या होता था, दिल दिया है जान भी देंगे, दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे लिए। परंतु अभी क्या हो गया, दिल दिया है जान भी तुझे दूंगा तू एक बारी आ तो सही। तो फिर उसके अभी क्या हो गए, इस फर्क के बीच हमें सबको अंतर जो देशभक्ति की भावना है वो धीरे धीरे खत्म हो चुकी है। तो उसको एक बार फिर से जगाने के लिए मैं आप सबके समक्ष प्रस्तुत हूँ। मेरी कविता का नाम है इस माटी पर जन्म लिया। तो जब ये पंक्तियां आए तो मैं आप सभी का साथ चाहूंगी कि इस माटी में है जन्म लिया, इस माटी में है जन्म लिया, इस माटी में मिल जाऊंगा,
बात आई जो आन पे तेरी पहन में खाकी युद्ध भी लड़ने जाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, लहू से सींचूंगा धरती को लहू से सींचूंगा धरती में सरफरोश बन जाऊंगा, और देश प्रेम घोल दे सांसों में मैं गीत देश का गाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, जहां औरत हो महसूस सभी जहां औरत हो महफूस सभी, जहां रोटी का ना हो कोई कमी, मैं ऐसा भारत बनाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, जहां जात पात ना मसला हो जहां जात पात ना मसला हो, जहां उठता बात बात ना असला हो, मैं अमल भारत ऐसा लाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, धर्म एक जीवन सलीका हो धर्म एक जीवन सलीका हो, और भ्रष्ट न काम का तरीका हो, मैं एक ऐसा समाज बनाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, और कह दो इन हुक्मरानों से चैन से जीने दे हमको, और कह दो इन हुक्मरानों से चैन से जीने दे हमको, अभी कोई ना फसाद करे सत्ता की आड़ में देश मेरा ना बर्बाद करे, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, मातृभूमि की लाज के खातिर मातृभूमि की लाज के खातिर सर्वस्व अपना लुटाऊंगा, और गर्व हो माँ की गोद को अपने और गर्व हो माँ को कोख के अपने, मैं ऐसा बेटा बन जाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा, इस माटी में है जन्म लिया इस माटी में मिल जाऊंगा। थैंक यू।